है गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। होप यू गाइस ऑल आर फाइन। तो वीडियो का टाइटल देख के तो आप समझ ही गए होंगे कि वीडियो किस चीज़ के लिए होने वाली है। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि हमारे बहुत सारे भाई लोग हैं जो नया नया ऑटो व्लॉगिंग स्टार्ट करना चाहते हैं या स्टार्ट कर चुके हैं। तो एक्सटर्नल माइक की समस्या हर किसी के लिए आम बात हो चुकी है, क्योंकि ज़्यादातर डिवाइसेस में क्या होता है कि ज़्यादातर डिवाइसेस सपोर्ट ही नहीं कर पाती है एक्सटर्नल माइक को। और जब आप ऑटो व्लॉगिंग करते हैं, चाहे आप एक्सटर्नल माइक लगा रखा है या नहीं लगा रखा है आपने, लेकिन विंड नॉइज़ आएगा ही आएगा आपके उसमें फ़ोन में। तो ये होता इसीलिए है कि जैसे कि आप देख सकते हैं कि खुली हवा में परमानेंट फ़ोन रहता है, आप एक्सटर्नल माइक वगैरह भी लगा लो, क्योंकि फ़ोन तो एक्सटर्नल माइक सपोर्ट करता ही नहीं है। तो परमानेंट ये अपनी वॉइस कैप्चर करेगा जो अपने इंटरनल माइक से आएगी, और इंटरनल माइक हमेशा खुली हवा में रहेगा, तो ऑब्वियसली विंड नॉइज़ का सामना आपको करना ही पड़ेगा। तो ये वीडियो उन्हीं भाई लोगों के लिए है। तो इसके लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना पड़ता है। अगर आपके पास में सिंपल एक ओप्पो का फ़ोन है, तो आपको सिंपल एक सेटिंग करनी है, जिससे आपका सारा काम आसानी से हो जाएगा। आपका फ़ोन एक्सटर्नल माइक सपोर्ट करने लगेगा। और अगर आपके पास अदर फ़ोन है Xiaomi के या जो भी अदर फ़ोन्स है जितने भी हैं, तो अगर आपके पास में वो फ़ोन भी है, तो उनके लिए भी आपको मैं बताऊँगा। ये 2 तरीके आपको बताऊँगा। ओप्पो के लिए ये मैं बताने वाला हूँ, तो सीधा आपको ओप्पो की स्क्रीन पे लेके चलता हूँ अपने वाले। तो भाई लोगों, अब हम आ चुके हैं अपने ओप्पो मोबाइल की स्क्रीन पे। तो सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, आपको जाना है सेटिंग्स में, और सेटिंग्स में जाने के बाद में आपको जाना है साउंड एंड वाइब्रेशन में। साउंड एंड वाइब्रेशन में जाने के बाद में आपको अदर सेटिंग का एक ऑप्शन मिलेगा, उसमें जाना है। और फिर आपको डिफ़ॉल्ट रिकॉर्डर का ऑप्शन मिलेगा एक, उसमें आपको ज़्यादातर ऑटो सेलेक्ट ही मिलेगा आपको ज़्यादातर। तो आपको ऐड ऑन पर क्लिक कर देना है, जैसे कि मैंने कर रखा है। तो सिंपली आपका ये सब कुछ काम करने लगेगा, एक्सटर्नल माइक वगैरह सब काम करने लगेगा। तो ओप्पो वालों के लिए तो आपके समाधान हो चुका है ओप्पो वालों का। तो जिनके पास अदर फ़ोन है, तो उनके लिए ये दूसरा है, जो इसके लिए आपको करना होगा ओपन कैमरा ऐप डाउनलोड। ओपन कैमरा आप प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं या कहीं से भी डाउनलोड कर सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी। पर प्ले स्टोर पे उपलब्ध है, आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो प्ले स्टोर से डाउनलोड करने के बाद में आपको सिंपली उसको ओपन कर लेना है, और सीधा मैं आपको उसकी सेटिंग्स वगैरह बता देता हूँ, और चलते हैं सीधा मोबाइल की स्क्रीन पे। तो गाइस, फिर से आ चुके हैं हम अपने मोबाइल की स्क्रीन पे, और अब हम जाने वाले हैं ओपन कैमरा में। तो सीधा ओपन कैमरा ओपन कर लेते हैं, और कुछ इस तरह का इंटरफेस इसका आता है। और आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है इसमें भी, आपको सीधा सेटिंग्स में जाना है, और उसके बाद में आपको वीडियो सेटिंग्स का एक ऑप्शन मिलेगा, उसमें जाना है। वीडियो सेटिंग्स के ऑप्शन में जाने के बाद में आपको एक ऑडियो सोर्स का ऑप्शन भी मिलेगा, आप उस पर क्लिक कीजिए। और एक्सटर्नल माइक, ये ज़्यादातर कैमकोडर में रहता है, तो आपको एक्सटर्नल माइक इफ़ प्रेजेंट का जो ऑप्शन आ रहा है, उसमें आपको सिलेक्ट कर देना है। बस सिंपल है, आपका जो भी अदर फ़ोन है उसमें आपका ये काम करने लगेगा। तो दोनों ही तरह के फ़ोन्स के लिए मैंने आपको सेटिंग्स वगैरह बता दी है। तो होप यू गाइस आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना दोस्तों के साथ में, और चैनल को कर देना सब्सक्राइब को ज़रूर करके जाया करो यार। सब्सक्राइब कर देना, लाल बटन है, 1 सेकंड भी नहीं लगती। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।